अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं टेक्निकल इन्फो बिग 3 चैनल वसीम अकरम के साथ। जी दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक और उम्मीद करता हूं आप भी खैरियत से होंगे। ठीक है, मैं आज आपको बताने जा रहा हूं एक फ्लश टैंकी को किस तरह इंस्टॉल किया जाता है, उसको किस तरह जो है वो लगाया जाता है, उसका क्या तरीक़ाकार है, मुकम्मल डिटेल के साथ आपको बताऊँगा। तो उसका तरीक़ाकार शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, जो दोस्त मेरे चैनल पे न्यू हैं और उन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लें। ठीक है, तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ एक फ्लश टैंक को किस तरह इंस्टॉल किया। नाज़रीन, ये इसका ड्रेन पाइप है, मतलब कि इसके अंदर से जो फ्लश टैंक होगा ये वाला। ठीक है, ये आप इसका देख लें अंदरूनी सिस्टम। ठीक है, ये यहाँ से इसके अंदर पानी आएगा, ये जो है इसके अंदर पानी जो है वो फिल हो जाएगा, तो ये इसका हिस्सा जो है ये ऐसे ऊपर हो जाएगा, तो इसके अंदर पानी आना रुक जाएगा। जो इसका ढक्कन है वो इसके ऊपर लगाएंगे, तो ये वाला जो लीवर है ना, जब हम बटन को प्रेस करेंगे तो ये लीवर इस तरह काम करेगा, ये वाला हिस्सा ऊपर को आएगा, ये ऊपर को आएगा, नीचे जगह बनेगी और वहाँ से पानी निकलेगा यहाँ से और इसके अंदर एंटर होगा, यहाँ से आता होगा फिर फ्लश के अंदर आ जाएगा। तो इसको जो ये आप देख लें इसके बैक साइड। ठीक है, ये इसके 2 पॉइंट हैं। तो अगर आपका जो पानी वाला पॉइंट है जहाँ से इसको हमने पानी की सप्लाई मुहैया करनी है वो इस हिसाब से, ठीक है, अगर तो आपका पॉइंट लेफ़्ट साइड पे है तो ये लेफ़्ट पे आ जाएगा, अगर राइट पे है तो इसको आप वहाँ से इधर कन्वर्ट कर दें और ये हिस्सा उधर कन्वर्ट कर लें। बस पानी का पॉइंट है, इधर हम पहले टी काक लगाएंगे। आपने टीका लगाने से पहले इसकी मेन सप्लाई पानी की बंद कर लेनी है। आपने टीका लेना है और ये सारी इसकी सिप्पी प्लेट है, इसको इसके ऊपर पहले चढ़ा दें। ठीक है, फिर इसके ऊपर धागा लगाएं। ये तहम्मुल के साथ काम करना पड़ेगा, ज़्यादा जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर साथ प्लेट को हाथ रखें और धागा करते जाएं। आपने जो टीका ये देख लें, ये जो सीधा है ना पॉइंट, इसको धागा करके तो है आपने लगाना है। ये वाला जो पॉइंट है ना इसका, इसके साथ कनेक्शन पाइप लगेगा टैंकी का। नाज़रीन, धागा लगाने के बाद मैंने इसके ऊपर जो है वो टेफनो टेप लगाई है ताकि इसकी लीकेज वो अच्छे तरीके से रुक जाए। अगर टेफनो टेप नहीं आप लगाते तो आप इसके ऊपर जो धागे के ऊपर पटीन लगा लें या सरसों का तेल लगा लें या कोई और चीज़ लगा लें। ठीक है, अब तो ज़्यादातर जो है ना वो टेप का इस्तेमाल होता है। अगर सिर्फ़ और सिर्फ टेप लगाएंगे तो ये जो है ना वो बैठ जाती है जल्दी, तो चूड़ी जो है ना वो लूज़ हो जाती है, इसलिए थोड़ा सा धागा इस्तेमाल करते हैं उसके ऊपर जो है ना वो हम। अगर ये आपका पॉइंट ज़्यादा गहरा हो तो इसके अंदर आप सिप्पी निप्पल डाल लें। ठीक है, यहाँ पर ये ऐसे ही चल जाएगा। ऐसा खोल लेना है। ये टैंकी के साथ ही होगा, इसको आपने आप इसके ऊपर डालें इसको। इसको आपने इसके अंदर इस तरह एंटर कर देना। ठीक है, एंटर करने के बाद इसको सही तरीके से चेक कर लें कि बिल्कुल ठीक है। बाद में इसकी मार्किंग कर लें कि यहाँ तक जो है ना वो हमारी टैंकी जो है वो आ रही है। बाज़ टैंकियों के इधर सुराख होते हैं, ठीक है, वो उन्हीं सुराखों से जो है वो आप मार्किंग कर लें, निशान लगा लें।
लेकिन इसके सुराख ने इसकी कुछ और बनावट है, वो भी हम आपको दिखा। ये देख, इसके ये 7 क्लैंप हैं, ठीक है। हम क्या करेंगे, जो हमने उधर निशान लगाया है वहाँ से लेके यहाँ तक जो है वो मेजर मीटर की मदद से पैमाइश कर लेंगे, फिर उस हिसाब से यहाँ पर हम निशान लगा देंगे। जो है वो मार्किंग कर लिया, निशान लगा ले हैं। ये टाइल है, अगर आप इसी तरह सुराख करेंगे तो आपका वर्मा जो है वो स्लिप हो सकता है, सुराख आगे पीछे हो सकता है। तो उसके लिए बेहतर ये आप पेचकस और हथौड़े की मदद से यहाँ से थोड़ी सी टाइल जो है वो खुरच लें, ठीक है। इस तरह निशान लगा लेंगे, फिर ये होगा कि आपका वर्मा जो है वो असल निशान पर ही लगेगा, आपकी जो सुराख है वो एग्जैक्ट होंगे, ठीक है, इनमें कोई फ़र्क नहीं आएगा। करने के बाद आप इसकी जो प्लास्टर गट्टी है वो लगा लें। ये इसका कनेक्शन पाइप है, इसको हम यहाँ पर टाइट कर देंगे। ये जो चूड़ी है ये प्लास्टर की है, इसको आपने जो है ना वो बड़े ही ध्यान से आराम से टाइट करना है। टाइट हो गया। अब जो हम इसको इधर लगा दें। टैंकी को फिट करने के बाद जो है वो इस नट को इधर जो है ना वो टाइट कर देना। नाज़रीन, यूँ ही हमने इसका जो है ना वो टीका खोला, पानी की सप्लाई आना शुरू हो गई है, ठीक है। अब ये जो टैंक है ना ये फिल हो जाएगा पानी से। नाज़रीन, ये आप देख सकते हैं कि जो ही पानी इसके अंदर भरा, ये वाला हिस्सा इसके ऊपर आया और पानी इसके अंदर इंटर होना बंद हो चुका है। अब ये इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है, इसकी आप एडजस्टिंग भी कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। इसको कम ज़्यादा करके आप पानी के लेवल को अप डाउन कर सकते हैं। मैं इसको इसी तरह हाथ की मदद से जो है ना वो दबा के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, मैंने जो ही इसको दबाया पानी सारा निकल कर वाटर टैंक के अंदर चला गया। हमारा जो काम है वो कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।